नमस्कार किसान साथियों, अगर आपका भी स्टार्टर 3 फेज स्टार्टर ऐसे आवाज़ करता है तो उसके लिए क्या सोल्यूशन है, मैं आज के वीडियो में उसका सोल्यूशन बताने वाला हूं। तो वीडियो क्या करिए, आप अंत तक देखिए और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। किसान भाइयों, कौन सा भी काम लाइन का करने से पहले हमें क्या करना है, फ्यूज़ निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम फ्यूज़ निकालेंगे। फ्यूज़ निकालने के बाद सब काम करना है हमें। तो देख सकते हैं हमने अभी फ्यूज़ निकाले हैं। किसान भाइयों, हमें आवाज़ बंद करने के लिए क्या करना है, ये जो स्टार्टर का हमारे 3 फेज स्टार्टर का जो झूला रहता है, इसे हमें क्या करना है, ये पेचकस की मदद से इसे आपसे ओपन करना है। यहाँ पे देख सकते हैं, इसे अब हमने ओपन किया है, यहाँ पे देख सकते हैं अभी। उसके बाद क्या करना है दोस्तों, हमें यहाँ पे जो देख सकते हैं, जो झूला है हमारा, ये जो 4 पत्तियाँ है, इसे पत्ती से क्या करना है, इस पत्ती को क्या करना है, हमें जो साइन पेपर रहता है हमारा, उससे इसे घास के ये साफ करना है, एकदम क्लीन करना है। और ये देख सकते हैं, ये नीचे का झूला झूला भी एकदम क्लीन करना है। और उसके बाद जो स्टार्टर की हमारी पत्ती रहती है, यहाँ पे देख सकते हैं, ये अंदर की पत्तियाँ, इसे भी साफ करना है। और ये कॉइल के नीचे जो ये रॉड लगे रहते हैं, इसे भी हमें साफ करना है। तो चलिए फटाफट साफ करते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं कि एकदम स्टार्टर आवाज़ देता है या देता नहीं। कि किसान साथियों, एकदम हमारा काम अभी टकाटक हो चुका है और अभी हम चेक करने वाले। तो चलिए झूले को लगाते हैं। किसान भाइयों, हमने अभी झूला लगा दिया है, तो अभी फ्यूज डाल के हम चेक करने वाले हैं। तो चलिए, किसान साथियों, अब हम चालू करके देखने वाले, लाइव आपको दिखाता हूँ मैं। तो देखिए किसान साथियों, हमारा एकदम सही से स्टार्टर ओके हो चुका है। अब कहाँ पर भी आवाज़ नहीं आ रहा। मैं आपको फिर से एक बार बंद चालू करके दिखाता हूँ, यहाँ पे देख सकते हैं। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक भी कीजिए, और चैनल पर अगर नए हैं हमारे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। चलिए मिलती है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।